अखरोट खाने के 3 जबरदस्त फायदे। नंबर 1, ओमेगा फैटी एसिड रिच अखरोट बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करने में मदद करता है। आपका दिल फिट रहता है। नंबर 2, अखरोट में मौजूद पोषक तत्व दिमागी विकास और मेमोरी बढ़ाने में भी काफी मदद करते हैं। नंबर 3, इसे खाने से ब्रेस्ट कैंसर और कोलोरेक्टल कैंसर जैसी गंभीर बीमारियों के खतरे को कम किया जा सकता है।